जय श्री राम भाइयों। आज है एंटॉर्क। इसमें क्या नॉइज़ की आवाज़ आ रही है और इसको गाड़ी हम लोग खोलते हैं और अभी रिपेयर करेंगे, फिर आपको दिखाते हैं। वीडियो में बने रहें। ये कंपनी से एंटॉर्क का ये इसका वन वे का प्रॉब्लम है। ये देखिए कंपनी में सब काट पीट के साइड कर दिए। अभी आगे देखते हैं क्या क्या काटे हैं। खोलते हैं फिर दिखाता हुआ है आपको। अभी खोल दिए है। अभी खोल के अभी इसमें प्ले दिख रहा है, ये देख सकते हैं आप। ये प्ले ख़त्म करेंगे। अभी खोलते हैं, आगे दिखाते हैं। सब खुल चुका है, देख सकते हैं। मैग्नेट कॉइल खोलना पड़ा, ये कवर खोलना पड़ा, ये भी कैप खोलना पड़ा। ये सब खुल चुका है। अभी इसको नट खोलते हैं, फिर देखते हैं वन वे का क्या दिक्कत है, देखते हैं अभी। और कॉइल बेड सब फिट हो गया है। अभी आगे का ये सब फिट करके फिर स्टार्ट करके गाड़ी आपको दिखाते हैं। एक्टिवा अभी सब फिट हो गया है। देखो साइलेंसर सब मैग्नेट कवर सब फिट कर दिए। अभी गाड़ी स्टार्ट करते हैं तो फिर देखते हैं। चाबी ऑन हो गया। अभी देख सकते हैं आप, आवाज़ बिल्कुल बंद हो गया है। आवाज़ आपको सुनाई नहीं दे रहा है। अभी गाड़ी ओके हो गया है, अभी कुछ दिक्कत नहीं है। अभी फाइनल हो गया है। वन वे इसका हल्का लूज था, इसके लिए आवाज़ आ रहा था। ये हो गया है। और टैपिट थोड़ा लूज था तो टैपिट का भी आवाज़ आ रहा था, तो हम लोग टैपिट सेटिंग किए और वन वे का काम किए। अभी गाड़ी एकदम फाइनल ओके हो गया है। ये एंटॉर्क है गाड़ी, आप देख सकते हैं 7399 किलोमीटर चली है। एकदम नई गाड़ी है, अभी ज़्यादा दिन की नहीं है, लेकिन तो भी इसमें आवाज़ आ गया था वन वे का। ये गाड़ी में बस यही वन वे का ही प्रॉब्लम है। ये एंटॉर्क है, देख सकते हैं। अभी फाइनल हो गया है ये गाड़ी। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। और गाड़ी अभी ओके हो गई है भाई। और वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। ओके हो गई है अभी गाड़ी, ठीक है।